बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट محمد नईम। तो आप देख रहे हैं NSP निम्मा सेल पॉइंट। तो आज हम आपको वॉशिंग मशीन और सेफ अलमारी के बारे में होल सेल का रेट बताएंगे जो बहुत ही मुनासिब है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप तक मज़ीद वीडियो पहुंचाई जा सकें। तो आइए सबसे पहले वीडियो देखते हैं। तो आज इस वीडियो में पहले हम सेफ अलमारी के बारे में आपको बताते हैं और इसकी प्राइस भी इंशाल्लाह इसी वीडियो में बताएंगे। तो आइए अलमारी को हम खोल कर दिखाते हैं। तो हम अपने नाज़रीन को दिखाते जाएंगे कि इस अलमारी के 3 खाने हैं और तीनों खाने हम वाज़ह तौर पर आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। और ये देखें, ये सीक्रेट लॉकअप भी है। और हम आपको ये भी बता दें कि इस अलमारी का तकरीबन 70 किलो या 80 किलो वज़न है, यानी 70 किलो की भी है लेकिन 80 किलो इस अलमारी का वज़न है। तो हम अपने नाज़रीन को ये बताते जाएं, हमारे यहाँ जहेज़ का सारा सामान जिसमें वॉशिंग मशीन, कपड़े सीने वाली मशीन, ओवन, जूसर मशीन, istरी और यानी पेटियाँ शेटियाँ हर चीज़ मौजूद है, लेकिन आपको ये मुनासिब रेट पर मिलेगी। ये देखें, इसके मुख्तलिफ़ डिज़ाइन हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए, ये मुख्तलिफ़ डिज़ाइन है, मुख्तलिफ़ डिज़ाइन की और मुख्तलिफ़ वज़न की, मुख्तलिफ़ गेज की ये अलमारियाँ पड़ी हैं जो बहुत ही सस्ती होल सेल रेट पर आपको मिलेंगी। ये देखें, ये हमारी दुकान है और ये अलमारियाँ मुख्तलिफ़ डिज़ाइन की पड़ी हैं। ये देखें, पंखे भी पड़े हैं। सिर्फ़ आज हम आपको सेफ अलमारी और वॉशिंग मशीन के बारे में डिटेल से बताएंगे। और ये देखें, फ़ोन नंबर आपको दिया है ताकि आप रब्ता कर सकें। ये देखें, हमारा गोदाम है, इधर ये सेफ अलमारियाँ वगैरह पड़ी हैं। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद जहेज़ के बारे में और इस तरह की वीडियो के बारे में आपको बताते जाएं। तो आइए वॉशिंग मशीन के बारे में आपको मुकम्मल डिटेल से बताते हैं। इसकी प्राइस वगैरह भी, अलमारी की भी प्राइस बताऊंगा लेकिन वीडियो के एंड पर। तो ये एशिया कंपनी की और इसके साथ ही अलनूर एशिया की, नेशनल की और यूनस की मुख्तलिफ़ कंपनियों की हमारे पास मशीनें पड़ी हैं। तो ये देखें, ये हैं, इनमें ड्रायर मशीनें यानी कपड़े सुखाने वाली मशीनें भी हमारे पास पड़ी हैं। तो ये देखें, स्टील की मुकम्मल स्टील है। ये देखें, ये लोहे में बनी हुई है। ये वॉशिंग मशीन है, ये एशिया कंपनी की वॉशिंग मशीन है। इसके साथ ही मुख्तलिफ़ कंपनी की वॉशिंग मशीन हैं तो बहुत ही अच्छी हैं। तो इसकी ये गारंटी भी है, ये गारंटी भी मिलेगी इसकी। और ये भी अलनूर एशिया वालों की है, अच्छी है। और इसके अलावा हम आपको ड्रायर मशीन के बारे में भी बताएंगे लेकिन वो अगली वीडियो में। ये देखें, बेस्ट क्वालिटी यानी एक और यूनस वालों की है, यूनस कंपनी की हैं। तो वॉशिंग मशीन का रेट 6000 से स्टार्ट हो रहा है। तो जो अलमारी का रेट है वो तकरीबन 9-9.5 हज़ार से स्टार्ट होता है तो 15,000 तक जाता है, यानी उससे महंगी भी हैं लेकिन वो अपनी मर्ज़ी है कि जिस तरह भी बनवानी चाहिए। तो दोस्तों, अगली वीडियो में हम इंशाल्लाह आपको LED जूसर मशीन और पेटियों के बारे में लाजमी बताएंगे। तो आप रब्ता करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर रब्ता लाजमी करें ताकि आप प्रोडक्ट हासिल कर सकें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस लाजमी करें ताकि आप मज़ीद प्रोडक्ट आपको पहुंचाई जा सकें। और आप इस स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर लाजमी रब्ता करके प्रोडक्ट की रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। जी हाँ जी, स्कॉलरशिप लाना सरकारी रख लो। सुनना